आप में से वो कौन स्टूडेंट्स हैं, वो कौन लोग हैं जो भारतीय रेलवे में सरकारी नौकरी करने का सपना देखते हैं? अगर आप भी इंडियन रेलवे में गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं तो ये सुनहरा मौका है आपके पास। आप 10वीं पास होने चाहिए, 50% से ज्यादा आपके पास अंक होने चाहिए, तब आपके लिए ये जो है आवेदन आप इसके लिए कर सकते हैं। कैप्शन में मैं ऑफिशियल वेबसाइट मेंशन कर रही हूँ। 12 जून से इसके रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है शुरू हो चुकी है और इसी के साथ 11 जुलाई तक का आपके पास समय है। समय काफी है, लेकिन आप देरी मत कीजिए। अगर आप इंडियन रेलवे में करना चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब तो जल्दी से जाइए, कैप्शन में वेबसाइट है आपके पास, उस वेबसाइट पर क्लिक कीजिए, जाकर रजिस्ट्रेशन कीजिए और देरी तो बिल्कुल भी मत कीजिए। हाँ, वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा।